तो जैसा है गाइस, अब हम इसके व्हील चेंज करने वाले हैं क्योंकि व्हील बहुत ज़्यादा घिस चुके हैं चलाते चलाते। तो इसके तो फिर भी ठीक है, इसके बहुत ज़्यादा घिस चुके हैं व्हील। तो इस वाले के ठीक हैं, इसके घिस चुके हैं। तो इसके व्हील देखो बहुत ज़्यादा घिस चुके हैं। तो अब इनको हम चेंज करेंगे, फिर हम पलट के डालेंगे। अब व्हील एक्सचेंज करेंगे इनके, क्योंकि अब परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आ रही इनको चलाने में। इनके व्हील घिस चुके हैं पूरे। तो हम इसके व्हील चेंज करेंगे। तो वैसे जैसा कि अब ये व्हील ऐसे पलट के लगाने हैं, चारों व्हील। तो फिर ये पलट के लगाने ना इसमें ऐसे सेटअप करना, क्योंकि इस साइड से व्हील घिसे हुए हैं ना ये। तो अब इस साइड से लगने पलट कर। तो फिर अब इसकी परफॉर्मेंस देखते हैं, इनको लगाते हैं अभी हम, फिर इनकी परफॉर्मेंस देखते हैं। अब ये व्हील हमने कर दिए एक्सचेंज। तो ये दूसरी साइड से लगा रहे हैं, बंद कर दिया। तो गाइस अब हमारे व्हील कस के कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब हम इनकी ट्रायल लेने वाले हैं, इनकी परफॉर्मेंस देखते हैं कैसी आती है। फिर हम आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। अभी कस चुके हैं इसके व्हील। तो गाइस अब हम इनको पहन के ट्राई करते हैं, अब इनकी परफॉर्मेंस देखते हैं कैसी आती है, फिर हम बताते हैं, चेक करते हैं इनकी परफॉर्मेंस। क्योंकि व्हील चेंज तो कर दिए हमने। रोक दे। तो गाइस अब ये हमने पहन के देखे हैं। तो अब इनकी परफॉर्मेंस देखते हैं कैसी आती है। ऊपर कर अब रोक दे। तो अब हमने इसके व्हील चेंज कर दिए हैं। तो अब इसकी परफॉर्मेंस देखते हैं। पहले से तो बेटर आ रही है इसकी परफॉर्मेंस अब, क्योंकि अभी इसके व्हील चेंज किए। इनको बाहर बारिश हो रही है ना, इसी वजह से हम बाहर नहीं लेके निकल रहे। बारिश बंद हो जाएगी फिर इसकी बाहर ट्रायल लेते हैं।